हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका और एक नए वीडियो में। और आप देख सकते हैं आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं लॉजिटेक K480 मल्टी डिवाइस कीबोर्ड। और ये कीबोर्ड दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं विंडोज़, मैक, क्रोम ओएस और iOS के ऊपर ये काम करता है। पीछे के साइड अगर हम देखें तो दोस्तों यहाँ पे इसका प्राइस मेंशन किया गया है जो कि 2995 रुपीज़ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको एक पोर्टेबल कीबोर्ड, वायरलेस पोर्टेबल कीबोर्ड चाहिए तो आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। काफ़ी हल्का और काफ़ी पोर्टेबल कीबोर्ड है। तो दोस्तों इसका जो एक्चुअल प्राइस मुझे पड़ा है वो था 2099 रुपीज़। यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसको मैंने अमेज़ॉन से ऑर्डर किया है। और चलिए अभी फटाफट से इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं क्या कुछ निकलता है इसके अंदर। तो दोस्तों इसको जो है मैं एक्चुअली यूज़ करूँगा अपने आईपैड के साथ। अगर आपको पता होगा तो आईपैड के जो कीबोर्ड्स होते हैं वो काफ़ी महंगे आते हैं मार्केट में। और उसका अगर अल्टरनेटिव के लिए अगर सर्च करेंगे तो लॉजिटेक जो है वो एक वेल नोन ब्रांड है और वो आईपैड, आईफोन ये सब के लिए ये कीबोर्ड मैन्युफैक्चर करता है और इसका प्राइस भी काफ़ी सस्ता है। तो ये है दोस्तों हमारा कीबोर्ड। कीज़ वगैरह सब कुछ मस्त है। यहाँ पे ये एक छोटा सा यहाँ पे नॉब दिया गया है। इससे आप एट ए टाइम 3 डिवाइसेस कंट्रोल कर सकते हैं। और बाकी सारे इंस्ट्रक्शंस जो है वो इसके ऊपर यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 करके दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों ये जो येलो कलर का जो कैप दिख रहा है ये डॉकिंग स्टेशन है। यहाँ पे आप अपना स्मार्टफोन हो गया, टैबलेट हो गया, कुछ भी आप यहाँ पे डॉक कर सकते हैं। और पीछे अगर हम देखें तो यहाँ पे देखिए ये है इसका बैटरी कंपार्टमेंट और एक पेपर से यहाँ पे प्रोटेक्ट किया गया है। इसको अभी हम यूज़ करने से पहले निकालेंगे और ये जो बैटरी से इसको फिर से रीइंसर्ट करेंगे यहाँ पे। तो ये लीजिए दोस्तों, लाइट ग्लो होने लगा है, मतलब ये अभी ऑन है। एक बार ऑफ़ करके देख लेते हैं। ये हो गया ऑफ़ और अभी फिर से ये हो गया ऑन। ठीक है, ओके। तो अभी चलिए इसका कवर ववर सब लगा देते हैं। तो ये है दोस्तों मेरा आईपैड। आप देख सकते हैं ये आईपैड का जो 10.2 इंच वाला मॉडल है, नॉर्मल आईपैड है। तो सबसे पहले तो हम कीबोर्ड को ऑन करेंगे और ये जो हमारा आईपैड है इसको इसके ऊपर अभी डॉक कर देंगे। सबसे पहले दोस्तों यूज़ करने से पहले दोस्तों इसको आपको पेयर करना होगा अपने डिवाइस के साथ। तो हम जाएंगे अभी सबसे पहले तो इसके ब्लूटूथ के अंदर हम जाएंगे। यहाँ पे देखिए ब्लूटूथ, ये ब्लूटूथ ऑन हो गया। ओके, अभी सेटिंग्स। तो देखिए दोस्तों जब भी ये पेयर हो जाएगा इसके साथ तो यहाँ पे ये शो करने लगेगा। तो दोस्तों पेयर करने के लिए आपको यहाँ पे जो बटन्स दिए गए हैं नीचे दो, एक विंडोज़ के लिए, विंडोज़ पीसी के लिए, और एक iOS और मैक के लिए, तो उसको आपको दबा के रखना पड़ेगा। ये देखिए अभी मैंने इसको दबा के रखा है और अगर स्क्रीन पे आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे ऑलरेडी ये शो करने लगा है। यहाँ पे देखिए। तो अब हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। तो ये लीजिए दोस्तों अभी कनेक्ट हो गया है। और इसको टेस्ट करने के लिए आप अपना स्मार्टफोन हो गया या टैबलेट हो गया, उसके ऊपर नोट्स खोल के आप वहाँ पे टाइप करके चेक कर सकते हैं। तो मैं भी यहाँ पे अपने आईपैड पे ये नोट्स हो गया। चलिए थोड़ा टाइप करके देखते हैं काम कर रहा है कि नहीं। ओके, तो दोस्तों ये काफ़ी मस्त काम कर रहा है और कीज़ भी काफ़ी अच्छे हैं टाइपिंग के लिए, ये देखिए। तो दोस्तों होप आपको ये वीडियो मेरा पसंद आया होगा। ऐसे मोर वीडियोज़ के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय एंड एन्जॉय।